आज मैं बड़ा खुश हूँ यार। अरे इंसान को हमेशा खुश ही होना चाहिए। गंभीर तो गौतम भी है। प्यार के रिश्ते के सामने पिता का रिश्ता और बड़ा होता है। वैसे भी इंसान के संस्कार बड़े ही होने चाहिए। छोटा तो भीम भी। बॉटम लाइन, इंसान को हमेशा सीधा ही होना चाहिए। उल्टा तो तारक मेहता का चश्मा भी है। We are lovebirds. But why do you stare like angry birds?